चलो ये तुम्हारा पहला टास्क है। इस सिक्के को उस गिलास के अंदर डाल के दिखाओ। ये तो मेरे बाएं हाथ का खेल है। ये ले। अरे बाप रे, ये क्या कर दिया इसने। चलो अब तुम्हारा दूसरा टास्क ये है कि इस कार्ड से इसको काट के दिखाओ सब्जी को। ये भी मेरे बाएं हाथ का खेल है। और ये ले। ये भी कर दिया इसने तो। अब आप वीडियो देखना नेक्स्ट पार्ट में।